Hi guys, welcome back to my channel. ऐसे मत कर, बाद में करेंगे। आज हम आए हैं ट्रेल पे। नाम क्या था? कुछ तो था। सैम। बाद में बताते हैं पहुंच के। Something was there. And हम फॉल कलर्स देखना है। अब तो निकल जो ऐसे ही। अब हम भाग रहे हैं क्योंकि लाइट नहीं हुई। पीछे ये भाग रही है। रूल्स तोड़ना तो शुरू से हमारी फितरत है भाई। यहाँ पे अच्छा रही तो अभी हमारा प्लान था ट्रेल पे जाने का। पार्किंग देखी स्कूल में, होपफुली हमारी गाड़ी सेफ हो। यहाँ पे आप कलर्स देख सकते हो, लुक्स नाइस। उसके बाद अभी कह रहे हैं 13 मिनट की वॉक पे ट्रेल होएगी। सो लेट्स गो देयर। ओके, तो मुझे ट्रेल का नाम याद आ गया, इट्स सोमिल वैली ट्रेल। अब हमें नहीं पता, कान में बताया था अभी जो इसे खुद नहीं पता था। इसे खुद नहीं पता था। अभी हम चल रहे हैं, फॉल कलर खेलने जा रहे हैं। पता नहीं सुंदर होंगे। यही गिरी हुई है। हम तो हमारा तो लेवल है भाई, लेवल। लुक एट माय की चेन, इट हैज एवरीथिंग। दिस इज माय फेवरेट नाउ। Okay, so this is how it looks. Guys, look at that. Nice. Lovely. This is so nice. जब धूप होती है तब कुछ ज़्यादा ही ग्लो करते हैं। गोल्डन कलर लग रहा है। जैसी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वैसी कोई फोटो नहीं आ रही। अभी तो अच्छी आ रही है इसमें वीडियो। ट्रेल तो अच्छी है। लुक, इट्स नाइस। हाँ, I'm loving the place, but not a photogenic person. कहीं कहीं धूप है, कहीं कहीं छाँव है, नहीं आ पा रही फोटो। I don't know what you say about this view. It's good. हम इतनी दूर से देर से धूप कर रहे हैं। ऐसे जैसा अभी दिख रहा है ना, वैसा हमारी फ़ोटो में बिल्कुल नहीं आ रहा है। हम फ़ोटोज़ और वीडियोज़ लेने के लिए मर रहे हैं कि कहाँ जाके लें। ऑफ कोर्स नो, दिस इज़ वे बेटर देन व्हाट वी आर क्लिकिंग नाउ। धूप उधर है एंड लुक एट दैट। ये जब हम फ़ोटो खींच रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है जैसे सूखा पड़ा हो, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। एंड डजंट लुक नाइस। क्या कहना चाहिए इस ट्रिप के बारे में? I'm literally tired, guys. लग रहा है मैं रो रही हूँ। I'm literally tired क्योंकि फोटोज अच्छी नहीं आ रही, रोने का मन कर रहा है। आउटफिट वेस्ट हो चुकी है एक अच्छी मेरी, और यहाँ सारा सूखा लग रहा है। ऐसे लग रहा है कि हम रेगिस्तान में आ चुके हैं। सच में वैसे सुंदर है, विजुअली इज नाइस। कैमरा जस्टिस नहीं कर पा रहा। Oh, nice. Look at that. जब हवा के पूरे के पूरे पत्ते ऐसे झड़ जाते हैं। That's nice.